one USB extension, one USB A to B cable, all right, 2 lithium ion batteries. टिक कर लेना साथ में. Checked. क्या है ये? Sparkly charger. One sparkly charger. ये जंपर मेल टू फीमेल 20 ओनली. हाँ, जंपर फीमेल टू फीमेल 10. नेक्स्ट. एक सेकेंड. ये XB मॉड्यूल अडेप्टर थे ना, 2 वाले. हाँ, वही है. XB मॉड्यूल अडेप्टर 2 ईच. अब ये है नट बोल्ट है. ये कौन सा है? नहीं, DC जैक सॉकेट. डीसी जैक सॉकेट थोड़ी है. हाँ, DC जैक सॉकेट ही है. जैक सॉकेट ही है. ठीक है, ठीक है. स्टड स्क्रूज. ओके. ये पेयर ऑफ 2 की क्वांटिटी में देखना, ऊपर का. ये स्टैंडर्ड सर्वो है 2. हाँ, ठीक है. ये अपना वो था. ये AT मेगा 2560 डेवलपमेंट बोर्ड. हाँ, ठीक है, ठीक है. ये डीसी मोटर हो गई. 2 DC मोटर्स. हाँ, ठीक है. L298 सर्किट. शाफ्ट अटैचमेंट्स है. ये कैस्टर व्हील है. और कैस्टर व्हील इसमें थोड़ी है. कैस्टर व्हील तो अपने उसमें होगा कैस्टर ना, व्हील ये है, इसमें ही है. बोर्ड में होगा ना भाई. नहीं, कैस्टर व्हील नहीं है. शाफ्ट अटैचमेंट, कैस्टर व्हील, और एक और चीज़ क्या है, ये मोटर क्लैम्प्स. बट इसमें व्हील्स नहीं आए हमारे पास अभी. व्हील्स और स्टाफ अटैचमेंट होनी चाहिए थी, बट व्हील्स नहीं आए हैं. ठीक है, व्हील्स नहीं आए हमारे पास. हाँ. ओके. ये USB कैमरा. USB कैमरा. ठीक है. ये क्या था? ये स्पार्कवी नहीं, ये था अपना वो पेफ बोर्ड. पेफ बोर्ड. STK 500 प्रोग्रामर 10 to 6 पिन कन्वर्टर. यस. एक चीज़ और नहीं है. DC जैक आ गया था, कैस्टर व्हील आ गया था, मोटर क्लैम्प्स भी आ गए. खोल ले उसको. ये स्पार्कवी बोर्ड है ना पूरा. हाँ, एक इसमें हमारे पास USB AB केबल भी है, जिससे पूरा हो गया सेट USB का. ठीक है. ये स्पार्कवी है, जिसमें 2 टायर्स अवेलेबल है, और उसका स्पार्कवी रोबोट है. ठीक है जी, टेक कर लिया. अब हमारे पास फाइनली सब कुछ आ चुका है, एक्सेप्ट व्हील्स. जो we can व्हील्स और see स्टाफ अटैचमेंट के साथ व्हील्स आने थे. बट व्हील्स नहीं आए हमारे पास शाफ्ट के साथ. हाँ. तो प्लीज लुक इनटू दिस मैटर. यू हैव चेक्ड एंड अनबॉक्स्ड योर किट. थैंक यू.